कर दे। ये कर दिया, उसके अंदर अटकाना था, ये इसकी वजह से स्टार्ट नहीं हो रही थी, मिस मार रही थी बार बार। निकल जा आगे, जा जा निकल, जा निकल। एयर फिल्टर सारे यहाँ से, हैंडल चेंज होना है इसका। हाय कह दो पहले सबको, कह दो हेलो हेलो। भाई भी हमारे न्यू सब्सक्राइबर बने हैं भाई। हाँ जी। हमारी डिश देख सकते हो, हमने तवे पे चावलों को हल्का सा ना घी में डाल के एंड बीच में 2 अंडे डाल के बनाया। आयुष जी हमने नहीं खाने, इसमें मसाले मैंने डाले थे, मेन तो मसालों का काम होता है वो मैंने डाला था। बाकी हमारा यहाँ पे टेस्ट चल रहा है और आज हमारा प्लान ऐसा है कि यार देखो, आज मैंने जाना बाइक की सर्विस कराना। मेरी बाइक की ना बहुत बुरी हालत है और इसने भी अपनी गाड़ी इंश्योरेंस पे लगानी है। इंश्योरेंस क्लेम करेगा लौंडा आज हैं। तो यार नहा धो के मैं रेडी हो गया था, ये अभी तक नहीं नहाया, गंदा बंदा है ये, भगवान का नाम भी नहीं लेता सुबह सुबह। 4 बार ही नहाया साबुन से। घंटा सुनो मेरी बात, अभी हम जा रहे हैं नान लेने के लिए। आज नान खाने का बड़ा मन है। आज बाइक की सर्विस आज नहीं करवाऊंगा, कल ही करवाऊंगा, लेकिन वो मैं इसी ब्लॉग में डालूंगा क्योंकि आज हमारे पास कुछ है नहीं डालने के लिए। सो यार अभी हम डिसाइड कर रहे हैं कि किस पे जाएं, अब मेरी वाली पे जाएं, ये वाली पे जाएं या अब गाड़ी में जाएं। इसमें चलते हैं, चलो चलो उसमें चलो। हाँ साला चल जल्दी चल। ये गंदा बंदा है यार, इसलिए मारता हूँ उसको मैं, नहीं तो मेरे को कोई शौक नहीं है इसको मारने का। मेरी बाइक की लगे पड़े हैं यार हर जगह से, बेचारी ठुकी पड़ी है। ये देखो ऑटो वाले ने ठोका था, ये पूरा यहाँ से पार्ट टूटा हुआ है। आपको ऑटो वाली ठोके जाए, चलो ये चेंज हो ही जाएगा। ट्राउजर भी लेना फाइनली 6 किलोमीटर आगे आने के बाद हमें कुलचे मिले हैं। बालों की हालत देखो, कुलचे वाला ऑर्डर यहीं देना अंदर। तो हमने हम खा ही लेते हैं यार। बाल मेरे ना जस्ट नहा के निकला और धूप में ऐसे आ गए, ऐसे से हो गए हैं। अजीब दूर है भाई, अभी हमें खाना ही पड़ेगा। अजीब हो गए हैं यार मेरे बाल अभी नहाने में। यार नहा के निकले थे, रास्ते में पूरा बुरा हाल हो गया। The next day. मैं अभी जा रहा हूँ सर्विस करवाने, 9:44 हो गया, 10 बजे के टाइम था, लेकिन चाबी ली नहीं मैंने। तो भाई का भी फ़ोन एक्चुअली मेरे सारा ना यार एक्चुअली सामान क्या कह रहा हूँ, मेरे बाइक के पेपर घर ही रह गए थे। भाई दिल्ली गया हुआ है तो मैंने उससे मंगवा लिए फ़िलहाल कि भाई मुझे आरसी की फ़ोटो भेज दे। और अभी नीचे ना अमित लगा हुआ है अपना काम करने, और मेरा हेलमेट की टक टक की आवाज़ आती रहेगी, मेरा शीशा टूट गया हुआ है। यहाँ पे अपनी एक बाइक खड़ी है, दूसरी खड़ी, ये तीसरी, ये चौथी अपनी अपने पास गाड़ी है यहाँ पे। बाकी यार देखो अपना ये है जो बुलेट है ना, ये स्टार्ट नहीं हो रहा यार। अभी देखो बाइक का ना अपना सिस्टम कहाँ पे है, ये चीज़ बाहर निकल रही है, ये जो स्क्वायर सन दिख रहा है देखो, हाँ ये इसके बीच में आना चाहिए पूरा, समझा? अच्छा तो इसको कैसे खोलेंगे ऐसे? अपना एल की ये चाहिए इतनी, ये एल की नहीं है अपने पास, ये तुझे वहीं लेके जानी पड़ेगी हमें। हाँ धक्का लगा देगा ना साथ। हाँ साथ के साथ धक्का लगा देता हूँ, चला। लेकिन अब दुकान हाँ खुल गई होगी दुकान। चलो यार अमित भाई का पहले धक्का लगाते हैं। मेरे हेलमेट सेट नहीं है, इसको भी सेट करवाना पड़ेगा हेलमेट को। ऊपर लेके गया है क्या तुम? विंड नॉइस आएगी अब यार अगर मैं बात करूँगा तो, क्योंकि ये हेलमेट का मेरा शीशा नहीं टिक रहा। हैंडल भी टेढ़ा है, पैनल ये टूट गया हुआ है। देखो क्या होता है आज, कितना खर्चा होता है। ट्राई तो यही करेंगे कि भाई कम ही हो। आगे कर। स्टार्ट ही कर लियो, धक्का मार के स्टार्ट हो जाएगी। चल जहाँ रुकेगी वहाँ देख लेंगे, फिलहाल इसको स्टार्ट तो करें। चल जाने दे। मेरी वाली का खुद का सीन हो रहा है अभी। चल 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 कोई नहीं, चल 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 जाने दे। कर दे।
साउंड देखो यार इसकी एक बार, बट ये बंद हो जाती है काफ़ी बार, तो अभी जाते हैं इसको पहले ठीक करवाते हैं यार। जाने दे अमित। ये देखिए रॉन्ग साइड कहाँ चला गया लड़का यार। भाई क्रेजी सीन यार, क्रेजी भाई। तो यार अपना छोटा भाई करेगा, भाई ने छोटी उम्र में सारा काम सीख लिया हुआ है। इसको डाल दे अंदर। हाँ भाई बढ़िया है। देख सीख कुछ, कितनी छोटी उम्र में उसे सारा काम सीख लिया बाइक का। देख ले, देखते ही ले आया कौन सी लगेगी। क्लास से बोल लो आप। लाउड बहुत ज़्यादा है भाई ये, लेकिन आपने मतलब ना ये यूज़ नहीं कर सकते चंडीगढ़ में, सिर्फ पंजाब वाली साइड यूज़ कर सकते हो, खरड़ वाली साइड। चंडीगढ़ में नहीं, चंडीगढ़ में नहीं यूज़ कर सकते। खरड़ में तो यूज़ कर रहे हो ना। खरड़ में यूज़ कर सकते हो सिर्फ। और इतनी लाउड मत यूज़ करो यार, ऐसे बंदों की क्या ही बोलूँ आपको। अमित हमारे व्यूअर्स को आप भटका रहे हो। लेकिन साउंड बड़ी प्यारी है इसकी। अभी हमने रेस भी लगाई थी बट हार गई, 350 सीसी हार गई। ठीक होने दो इसको, अच्छा उसके बाद आपको दिखाते हैं इसकी पावर है आपको। चलो ठीक है, देखते हैं, एक ड्रैग रेस मारेंगे, ठीक है। थैंक यू ब्रो, बाय बाय। सुन मेरा तक अमायरा, तो अभी इसमें और मेरे ना बुलेट, जा निकल, जा आगे जा, जा निकल, जा निकल है। भाई बुलेट कहाँ, 250 सीसी और 300 सीसी, 350 सीसी भाई। आजा आजा, हो गया 350 सीसी का। प्यार से चलाने वाली बाइक है। अच्छा अभी तक तो बोल रहे थे ठीक होने तो बताता हूँ। चल ठीक है फिर, ओके बाय। क्या हुआ है, तो कोई सीन ही नहीं है। इंडिकेट वाली साइड नीचे से जाना मुझे, सबको पता ही है। यहाँ वहाँ घूमते 10। चलिए भाई अपनी बाइक। सो यार अभी अपना ना सारा सामान निकल गया हुआ है, देखो सीट यहाँ से टूटा हुआ था एंड एयर फिल्टर सारे यहाँ से। हैंडल चेंज होना है इसका आज, बड़े से आपे हैं आज यार, बड़े से आपे हैं। ऑयल चेंज होना, ये तो ऑयल तो सारा निकाल दिया हुआ इन्होंने। क्या नाम है अपना, क्या नाम है, क्या? अजय। अजय। अजय भाई आज अपनी कर रहे हैं बाइक की सर्विस यार। बाइक के लगे हुए हैं एल। काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है यार, चेन में भी बहुत आवाज़ आती है ना इसके, तो अभी ये प्रॉपर क्लीनिंग वगैरह कर देंगे भाई। हैंडल हमारा वो आ गया, वो हैंडल नया लग रहा है यार, चेंज ही हो रहा है। साइड पार्ट का मैंने यार पता तो करा है मैंने, बट अभी आई थिंक अवेलेबल नहीं है, उसकी कॉस्ट पता करके चला जाऊँगा। बाकी अभी करवाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा ही क्रैक है उसको।
ठीक है। और अपना इंजेक्टर क्लीनिंग, ये इंजेक्टर क्लीन हो रहा है तुम्हारा। इंजेक्टर होता है किसके लिए? ये गाड़ी के फ्यूल के लिए होता है, इसमें का फ्यूल पास होके जाता है गाड़ी के अंदर। अच्छा, और इसमें कचरा फंस जाएगा तो आपकी गाड़ी मिसिंग करेगी, बंद होएगी, दिक्कत करेगी गाड़ी में। अभी पता लगेगा इसमें कचरा था? ऐसे पता नहीं करने का, ये क्लीन हो जाएगा। अच्छा, अपने आप हो जाएगा। अपने आप क्लीन हो जाएगा। पहले बोला था बड़ा कम है यार, बट कोई नहीं, एक बार टेस्ट कर लेते हैं यार भाई के साथ बैठ के ना। बंद हो रही थी ना यहाँ पे, स्टार्टिंग में भी बंद हुई थी, वो क्या चक्कर है? पेट्रोल की वजह से बंद हो रही थी, फिर बंद हुई रास्ते में। अरे नहीं नहीं, वो तो वो चीज़ सीन छोड़ दे, पेट्रोल वाला तो अलग है। अभी और एक पेट्रोल डलवाना होगा। पक्की बात है, चल एक बार देख लेते हैं। हैंडल भी थोड़ा हो गया ना, है? जम के चल रही है। हाँ, अब तो जम के चल रही है वैसे। पेट्रोल पंप तो पीछे ही है यार। अच्छा, ये चीज़ सेट कर यार इसकी, ये चीज़ सेट करो। ये देखो बटन इसके अंदर आ रहा है ऑन ऑफ का, ये चीज़ है। ये साला लूज ही रखा हुआ है क्या? ऐसे ही रहते हैं इसको, तो आप आराम से। नहीं, ये टाइट नहीं होता क्या? इतने टाइट रहते हैं, अगर ज़्यादा टाइट कर देंगे तो रेस जाम करने लगती है। अब वापस नीचे तो नहीं आएगा? चल बस ठीक है, ओके। वॉश नहीं करवाई मैंने इनसे यार, बहुत टाइम लग रहा था। अब 10 बजे आया हूँ, खाया भी कुछ नहीं है, बाकी तो ठीक है। जाम देख लो कितना लगा पड़ा है। बढ़िया लग रहा है मुझे चलाने में, बहुत मज़ा आ रहा है बाइक अब यार, बिल्कुल स्मूथ हो गया है और सेक्सी। अब पेट्रोल भी डल गया हुआ है। चलो वॉश मैं शाम को करवाऊंगा, वॉश का व्लॉग आपको शाम को दिखेगा। ये ब्रेक पैड न्यू डाले हैं अब इस बार ना, दूसरे डाले हैं, वर्जन 2 के डाले हुए हैं उसने, कह रहा है। पुराने वाले जहाँ से करवाता था सर्विस, वो पुराने वाले डालते थे जो उसके ओल्ड वर्जन के आते थे ना, तो बट अब हाय कह दो पहले सबको, कह दो हेलो हेलो। और नहीं नहीं, ये रिकॉर्ड करता हूँ बस, फिर यूट्यूब पे डालता हूँ। डालूंगा ना, अभी डालूंगा ही। कंप्लेंट होगी, आती है। अरे ये हैंडल वगैरह चेंज कराया, सर्विस करवाई ना बाइक की आज पूरी, धुलवानी है अभी, बस धुलवाने का टाइम नहीं था। हाँ, तेल तूल है, अभी तो सारा पूरा सर्विस करवा के आया हूँ। कारवाज वाले से नहीं होगा, डग पे लेके जाना है इसको, वो मिट्टी। हाँ नहीं नहीं, वो तो वहीं से करवाऊंगा प्रॉपर। ये भी मिट्टी काफ़ी टाइम से चिपकी हुई है इसमें। हाँ जी हाँ जी, सरकास्टिक सफ़र। भाई भी हमारे न्यू सब्सक्राइबर बने हैं भाई। हाँ जी, ठीक है, फिर मिलते हैं, ओके। हम भी पहुंच गए अपने फ्लैट यार, फाइनली बैक टू होम। बस यही चाहिए था, ऐसे हाथ छोड़ के नहीं चलानी है।